Hello and very good morning, students of class 10th E. I hope you all are well. I just want to welcome you all in my computer class. My dear students, on our previous class that is conducted on Saturday, we have discussed various mode of data transmission. We have learned about simplex, half duplex and full duplex, and we have also understand that how they are different from each other. Because my dear student, this was a very easy concept. My dear student, I hope you will understand each and everything very well. And my dear student, simplex, half duplex and full duplex are very important from for exam point of view. So my dear student, you have to watch this video very carefully and you have to write all the PDF on your computer register. My dear students, today we are going to discuss the topic which comes under the guided media. My dear student, I was already explained you about types of media. I told you that there are two types of medium through that data is transmitted, that were the guided media and unguided media. My dear student, I told you that guided media are the physical way or physical path through that data is transmitted. So that means we have to use some kind of wires so that data is transmitted. So my dear student, we have discussed three types of wires in guided media. These three types of wires are twisted pair cable. These three types of wires are twisted pair cable under the guided media. I just share you the doc as well. If you don't remember, I told you that there are three types of media, that is twisted pair cable, optical fiber cable and coaxial cable. In the guided media, we have to use three types of wires because this is use the physical path through the data is transmitted. These are coaxial cable, optical fiber cable and twisted pair cable. My dear students, I'll just share you the doc as well. Okay, yes. Twisted pair cable, optical fiber cable and coaxial cable. So, मैंने आपको ये बात बताई थी पहले भी कि दो तरीके की वायर्स होती हैं, एक गाइडेड मीडिया होती है, दो तरीके के मोड ऑफ ट्रांसमिशन होते हैं, एक गाइडेड मीडिया होती है, एक अनगाइडेड मीडिया होते हैं। गाइडेड मीडिया उस ट्रांसमिशन के तरीके को बोलते हैं वेयर वी हैव टू यूज सम फिजिकल वायर, ऐसी वायर्स का यूज करते हैं जिनको हम टच कर सकते हैं। और मेनली हमने तीन तरीके की गाइडेड मीडिया के बारे में बताया था, तीन तरीके की तारों के बारे में बताया था। फर्स्ट केबल थी ट्विस्टेड पेयर केबल, सेकेंड थी ऑप्टिकल फाइबर केबल और थर्ड थी कोएक्सियल केबल। माय डियर स्टूडेंट, सेकंड टाइप की जो मैंने मीडिया बताई थी वो अनगाइडेड मीडिया थी। बेसिकली इस तरीके की मीडिया जो होती है उसको हम लोग वायरलेस ट्रांसमिशन भी बोल सकते हैं, यानी कि किसी भी वायर की जरूरत नहीं पड़ती है। और आजकल 90% डेटा ट्रांसमिशन में हम लोग जो यूज करते हैं उसमें वायरलेस मीडिया का ही यूज होता है। बट अगर बात करें गाइडेड मीडिया की तो इसका रोल ज्यादा है, क्योंकि इंटरनेट आज सिर्फ गाइडेड मीडिया की ही देन है। इंटरनेट वी कैन एक्सेस इंटरनेट बाय द हेल्प ऑफ गाइडेड मीडिया ओनली। वी हैव टू डिस्कस दिस थिंग लेटर ऑन, बट वी जस्ट नीड टू अंडरस्टैंड दैट वी हैव यूज बोथ काइंड ऑफ डेटा ट्रांसमिशन, दैट इज गाइडेड मीडिया एंड अनगाइडेड मीडिया। एंड अनगाइडेड मीडिया वो ट्रांसमिशन होती है जिसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का यूज करके वी हैव टू ट्रांसमिट द सिग्नल। वी हैव टू यूज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, थ्रू दैट वी हैव टू ट्रांसमिट द सिग्नल। वी डोंट नीड एनी फिजिकल पाथ, वी डोंट नीड एनी फिजिकल मीडियम टू ट्रांसमिट द डेटा। हमें किसी भी फिजिकल मीडियम में किसी भी तार की जरूरत नहीं है। वी कैन ट्रांसमिट द डेटा बाय द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। दीज वेव्स इन द फॉर्म ऑफ रेडियो वेव, दीज वेव्स आर इन द फॉर्म ऑफ सैटेलाइट माइक्रोवेव। सो देयर आर मेनली टू टाइप्स ऑफ अनगाइडेड मीडिया ट्रांसमिशन, दैट इज रेडियो वेव्स एंड सैटेलाइट माइक्रोवेव्स। सो माय डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट वेरी वेल ऑन माय प्रीवियस क्लास। So if you have any doubt from any point, you can ask and you are free to ask. So now my dear students, my today's class is basically based on the guided media, and in guided media we will discuss about various types of wires. My dear student, as you can see, this is chapter number 2, PDF number 4, PDF number 4, right? I am just going to share you and in your group as well, so you can see that this PDF number 4, as you can see PDF number 4, chapter number 2, we have to discuss about various guided media. And I have told you earlier that there are three types of guided media, I mean that are
ट्विस्टेड पेयर केबल, ऑप्टिकल फाइबर केबल एंड कोएक्सियल केबल. माय डियर स्टूडेंट, वी हैव टू डिस्कस वन बाय वन ईच एंड दीज आर वेरी इजी कॉन्सेप्ट. एंड आई जस्ट ऑल्सो मेंशन यू वन थिंग दैट दिस क्वेश्चन, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन विल वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. सो यू नीड टू प्रिपेयर वेरी वेल फॉर दैट. आई ऑलरेडी एक्सप्लेन दिस थिंग इन योर क्लास 9. I prepared the fresh note and fresh way to teach you, so that if any student was not able to understand on that time, he will learn here. Okay? अगर उसको कोई समझ नहीं पाया था तो अभी उसका use कर सकता है. Okay? उसमें कोई problem नहीं है. But now, my dear student, we are start now. So the first the thing that is important, that in twisted pair cable, I hope you can see the screen. My dear student, twisted pair cable, twist माने होते हैं उलझा, गुथा हुआ होना. Twist माने क्या होता है? गुथा हुआ है ना, उलझा हुआ होना. उसी से ये वर्ड निकला है ट्विस्टेड पेयर. दैट मीन देयर आर टू वायर्स व्हिच आर ट्विस्टेड विद ईच अदर, एक दूसरे से उलझी हुई होती है. जैसे कि आपके घरों में जो वायर्स यूज होती है कॉपर वायर, जिसमें कोई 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 प्लास्टिक की या किसी किसी भी इंसुलेटर की एक शील्ड होती है, उस तरीके की कुछ वायर होती है, बट कुछ थोड़ी डिफरेंट भी होती है. चलिए देखते हैं कैसे. तो ट्विस्टेड पेयर केबल इज अ फिजिकल मीडिया मेड अप ऑफ पेयर ऑफ केबल ट्विस्टेड विद ईच अदर, एक दूसरे से गुथे हुए तारे होती हैं, उनके पेयर होता है. ओके, अ ट्विस्टेड पेयर केबल, अ ट्विस्टेड पेयर केबल इज अस चीप एज कंपेयर टू अदर ट्रांसमिशन मीडिया. जितनी भी तारे उनमें सबसे सस्ती तार यही होती है ट्विस्टेड पेयर केबल. इंस्टॉलेशन ऑफ ट्विस्टेड पेयर केबल इजी, इसमें इसका इंस्टॉलेशन भी बहुत आसान होता है, इसको लगाना भी बहुत ईजी होता है. And it is light weighting cable, और बहुत ज्यादा भारी भी नहीं होती. That means इसका weight भी बहुत ज्यादा high नहीं, heavy नहीं होता है. That means it is very light weighted media. The frequency range for the twisted pair cable is from 0 to 3.5 kilohertz. ये kilohertz have, as you know physics very well, इसकी frequency की limit दी गई है. जिस frequency से इन wires में data travel कर सकता है उसकी frequency दी गई है 0 to 3.5 kilohertz तक की frequency में ये data ट्रेवल कर सकता है. ओके, तो माय डियर स्टूडेंट, ये एक बहुत बेसिक डेफिनेशन हो गई. यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस डेफिनेशन वेरी वेल. आई थिंक यू कैन लर्न हियर ओनली, यू डोंट नीड टू गो एनीवेयर. माय डियर स्टूडेंट, नाउ लेट्स टू मूव टू अनदर टॉपिक, अनदर पॉइंट ऑफ दिस केबल, दैट इज अ ट्विस्टेड पेयर केबल कंसिस्ट ऑफ टू इंसुलेटेड कॉपर वायर इन एन रेगुलर स्पाइरल पैटर्न की फॉर्म में वायर्स गुथे हुए होते हैं एक दूसरे के साथ. एज यू कैन सी, मैं फिगर आपको दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप फिगर. फिगर आप देख सकते हैं, ये इसकी जैकेट होती है. देखिए वायर कैसे एक दूसरे ट्विस्ट है, एक ब्लू वायर है, एक पिंक वायर है. यू कैन सी दैट देयर आर वायर विच इज ट्विस्टेड विद ईच अदर, और ये कॉपर का एक, दोनों कॉपर के वायर से कनेक्ट होते हैं. उनके ऊपर ये इंसुलेटेड इंसुलेशन चढ़ा होता है ताकि आपको करंट ना लगे. ओके, ये एक मतलब एक नॉइस को कम करने के लिए और डेटा ट्रांसमिट करने से पहले ये इसका एक स्ट्रक्चर होता है, जिसमें एक प्लास्टिक की कोई जैकेट होती है, यानी प्लास्टिक का कोई कवर होता है जिसके ऊपर से, जिसमें ये कॉपर की वायर लगी होती है, जिसके अंदर ये कोई इंसुलेटर मटेरियल के थ्रू ये कवर होती है. माय डियर स्टूडेंट, इस तरीके की कुछ कॉपर वायर दिखती है. आई होप इसके शेप में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. उसको ट्विस्टेड पेयर क्यों कहा जाता है ये भी समझ गए होंगे, क्योंकि इसमें दो इंसुलेटेड कॉपर वायर्स होती हैं, ठीक है, एक रेगुलर स्पाइरल पैटर्न में या एक ट्विस्टेड पैटर्न में होती हैं. ओके, द डिग्री ऑफ रिडक्शन इन नॉइज इंटरफेस डिटरमाइंड बाय द नंबर ऑफ टर्न्स पर फुट. इंक्रीज द नंबर ऑफ टर्न्स पर फुट डिक्रीज द नॉइज इंटरफेस. ओके बेटा, इसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जितने ज्यादा टर्न्स होते हैं, जितने ज्यादा टर्न्स होंगे इस केबल में, उतने ही उसके नॉइज, यानी उतनी ही इसकी जो प्रॉब्लम आने के चांसेस, डेटा ट्रांसमिट के मिस होने के चांसेस वो कम होंगे. यानी जितने ज्यादा, जितना वो घुमा गुथा हुआ होगा उतना ही अच्छी उसमें डेटा ट्रांसमिट होगा, यानी उसमें नॉइस इंटरफेरेंस उतना ही कम होगा. माय डियर स्टूडेंट, दो तरीके की ट्विस्टेड पेयर केबल होती है, आपको पहले भी बताई जा चुकी है. एक होती शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल, एक होती है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल. माय डियर स्टूडेंट, शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल को शॉर्ट में यूटीपी, यानी अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल को शॉर्ट में UTP, unshielded twisted pair cable बोलते हैं. And my dear student, we have to call STP as shielded twisted pair cable. My dear student, I am repeating myself again. There are two types of twisted pair cable. First one is unshielded twisted pair cable that we have to call UTP, and the second one is shielded twisted pair that we have to call STP.
टीपी एस टी पी शील्डेड ट्विस्टेड पेयर एंड यूटीपी अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर. दिस इज हाउ द डेटा इज ट्रांसमिटेड. तो माय डियर स्टूडेंट, वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस टाइप ऑफ डेटा. वी हैव टू अंडरस्टैंड शील्डेड एंड शील्डेड बाय द हेल्प ऑफ डायग्राम. सो यू विल बेटर अंडरस्टैंड ऑल द डिफरेंस बिटवीन दीज वायर्स. माय डियर स्टूडेंट, इन अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल यूज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कम्युनिकेशन. यूटीपी केबल है, मैक्सिमम लेंथ इज 100 मीटर. बेटा अनशील्डेड ट्विस्टेड केबल की मैक्सिमम लेंथ जो होती है उसकी 100 मीटर ही होती है. ये देख सकते हैं, एक प्लास्टिक की वायर होती है जिसके ऊपर ये कोई इंसुलेटर चढ़ा होता है. ये कॉपर के दो वायर्स होती हैं. ये होती है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल. और अगर शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल की बात करें तो इसमें एक मैश होता है, यानी एक कॉपर की एक एक्स्ट्रा मैश लगी होती है. एज यू कैन सी, ये देखिए, एक एक्स्ट्रा कॉपर की शील्ड चढ़ी होती है. यानी कि ये प्लास्टिक कवर के ऊपर ये अलग से कॉपर की शील्ड चढ़ी हुई है. आप देख सकते हैं अनशील्डेड में कोई कॉपर की अलग से शीट नहीं चढ़ी हुई है, बट शील्डेड में कॉपर की एक्स्ट्रा शीट चढ़ी हुई है, इसलिए इसको शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल कहते हैं. बाकी सब चीजें सेम ही होती हैं शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल में. बट यू रिमेम्बर दिस थिंग दैट इन शील्डेड ट्विस्टेड पेयर देर इज वन फॉइल ऑफ कॉपर इज एडेड इन द इन पेयर ऑफ ट्विस्टेड पेयर केबल. ओके, तो अगर मैं इसकी डेफिनेशन की बात करूँ, शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल कंटेन द मैश सराउंडेड बाय द वायर. इसको मैश ये बोलते हैं, एक मैश होता है, कॉपर की मैश होती है. वायर डेट अलाउ हायर ट्रांसमिशन रेट, जो बहुत तेजी से डेटा को ट्रांसमिट करती है. यानी ये इसलिए लगाई जाती है ताकि डेटा बहुत तेजी से ट्रांसमिट हो सके. इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? द कॉस्ट ऑफ द शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल इज नॉट वेरी हाई एंड नॉट वेरी लो. बेटा ये बिल्कुल एकदम एवरेज कॉस्ट होती है, ना ज्यादा महंगी होती है ना सस्ती होती है. इंस्टॉलेशन ऑफ एसटीपी इज इजी, बहुत लगाना इसको बहुत इजी होता है. इट इज हायर कैपेसिटी एज कम्पेयर टू अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल. इसकी कैपेसिटी ज्यादा होती है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल से, मैंने आपको बताया, क्योंकि इसके ऊपर एक कॉपर की एक शील्ड या मैश लगा होता है जिसकी वजह से इसकी शील्डेड ज्यादा होती है. इट हैज हाई एटीट्यूशन. एटीट्यूशन मीन्स एक वर्ड होता है एटीट्यूशन, जिसका मतलब होता है, मैं आपको बताता हूँ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एटीट्यूशन. जस्ट वेट फॉर अ सेकेंड. Meaning of friction, reduction of force. Okay, effect vary sometime. Okay, my dear student, इसका मतलब होता है reduction of force. इसको pronounce करते हैं. Attenuation is the term. Basically, better we have to use it. Attenuation means it will reduce the chances of data loss. Or you can say that poor data, it will reduce the chances. That means we have get better quality of data or better data transmission rate in comparison with unshielded twisted pair cable. So I hope you get the point. And the last point is it is shielded that provide the higher data transmission rate. Isme rate of data transmission bhi zyada hota hai in comparison with unshielded data transmission. My dear student, I hope you get the point. You have to read this again, and if you find any difficulty, you can ask. Okay. Now, my dear student, there are advantages and disadvantages of twisted pair cable as well. इसी कुछ फायदे और नुकसान भी हैं. सबसे पहला फायदा यह है, फायदा ये कि इट इज सिंपल. ये बहुत ही सिंपल वायर होती है. इट इज ईजी टू इंस्टॉल एंड मेंटेन. इसको ईजी बनाना लगाना भी आसान है, मेंटेन करना भी आसान है. इसका वेट भी बहुत कम होता है. इट कैन ईजिली कनेक्टेड और ये बहुत जल्दी कनेक्ट भी हो जाते हैं. पर इसके कुछ डिसएडवांटेज भी हैं. सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये कि इसकी लो बैंडविड्थ है. बैंडविड्थ का मतलब क्या होता है बेटा? जिस फ्रीक्वेंसी से या जिस स्पीड से डेटा डाल जा सकता है. बैंडविड्थ का मतलब क्या होता है समझते हैं. बैंडविड्थ एक, व्हाट डू यू मीन बाय बैंडविड्थ? माय डियर स्टूडेंट, यू ऑलवेज नोटिस दैट वंस यू हैव टेक द एनी प्लान और यू हैव टू इंस्टॉल एनी मॉडम और एनी एनी इंटरनेट. So you always company, any ISP, any internet service provider give you some bandwidth. Bandwidth means a spectrum through that, at the rate through that you have to get the data. यानी bandwidth वो होती है जिस speed से आपको data मिलता है. Suppose the bandwidth is 50 Mbps. अगर bandwidth कितनी है? 50 Mbps. यानी 50 Mbps bandwidth से ज़्यादा आपको data, यानी bits per second से ज़्यादा data आपको नहीं मिल सकता. 50 megabits per second की speed से आपको data नहीं मिल सकता. ये इसकी बैंडविड्थ होती है, यानी इस लिमिट पे ही डेटा आपको मिलेगा. तो माय डियर स्टूडेंट, इसकी बैंडविड्थ जो होती है थोड़ी कम होती है, यानी इसमें ज्यादा तेजी से डेटा ट्रांसमिट नहीं कर पाता, यानी बहुत ही धीरे धीरे डेटा ट्रांसमिट करता है. इसीलिए बहुत आउटडेटेड टेक्नोलॉजी मानी जाती है, बट फिर भी आज यूज में आती है. बहुत जगहों में अभी भी इसका यूज होता है. इसको हम एकदम रूल आउट नहीं कर सकते हैं.
यस इट इज अ लो बैंड में मैक्सिमम 1 Mbps रेट ऑफ डेटा ट्रांसमिशन. बच्चों ये मतलब ये बाबा आदम ये एंशिएंट टाइम की बात हो गई. 1 Mbps की स्पीड आज की डेट में बिल्कुल निग्लेजिबल मानी जाती है एट दी एज ऑफ 5G वेयर वी हैव टू ट्रांसमिट डेटा इन गीगा सेकेंड्स इन गीगा बाइट्स. दिस 1 Mbps स्पीड हैव नो वैल्यू. 1 Mbps पर सेकेंड हैव नो वैल्यू. तो यू कैन अंडरस्टैंड हाउ पुअर इट इज. कितनी खराब स्पीड इसकी होगी एंड नॉट गुड फॉर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन. और बहुत दूर की डिस्टेंस के लिए इसको पोर्टेबल भी नहीं माना जाता माय डियर स्टूडेंट. ये बहुत दूर के लिए बहुत बेकार तार है ये. वी हैव टू यूज फॉर स्मॉल डिस्टेंसेज ओनली. दिस इज हाउ दिस इज वॉट द ट्विस्टेड पेयर केबल इज ऑल अबाउट माय डियर स्टूडेंट. वी हैव टू राइट द नोट. आई विल गिव यू 2 days एंड टूडे आई हैव टू वाइंड अप माय क्लास एंड आई हैव जस्ट टीच यू ट्विस्टेड पेयर केबल नाउ. टुमारो आई विल टीच यू वॉट इज कोएक्सियल केबल एंड वॉट इज ऑप्टिकल फाइबर केबल. यू हैव टू स्टडी समथिंग whether in your book, whether internet, whatever you have to stuff, you can get access, you can study it. And tomorrow I will teach you all the 2 remaining types of cable. My dear student, I hope you get the topic very well. And I also believe that you will learn this topic with full of heart. Thank you, my dear student. Have a great life. You will get the PDF. Bye-bye.